वेलकम गाइस। आज का टॉपिक है नॉट साउंड का प्रॉब्लम। पिछले वीडियो मैंने इस कार्ड के बारे में बताया था नॉट साउंड में। आज के वीडियो में मैंने ये नया वाला जो कार्ड आया है मिनी कार्ड, इस कार्ड के आवाज़ के प्रॉब्लम में सलूशन बताएं। साउंड के प्रॉब्लम में ये जो 3 पिन वाली ट्रांजिस्टर है दिख रही होगी, ये इसको बदलें। अगर इसके बाद भी अगर साउंड नहीं आता है तो यहाँ से होते हुए एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे को दिख रहा होगा, ये वाली जो रेजिस्टेंस है इससे होते हुए ये ऑडियो जैक पे आ जाती है। आइए आपको दिखाते हैं इसका नोट साउंड का प्रॉब्लम दूर कहाँ से होगा। हम टीवी पे लेके चलते हैं आप लोगों को। पिक्चर आई होगी, इसमें प्रॉब्लम है नॉट साउंड की, जो मैंने बताया। साउंड नहीं आ रही है, देख रहे हैं। ये कनेक्शन इसी बॉक्स से है, ये फेक वीडियो नहीं है। ये देखिए, ये हमने कनेक्शन कर दिया और इसमें प्रॉब्लम साउंड का बताया मैंने। ये बताया ना रेजिस्टेंस, इसके द्वारा होते हुए यहाँ पे ये मैंने पहले से कैपेसिटर लगा दिया है और कैपेसिटर से उठाएंगे और यहाँ से एक जम्पर जोड़ देंगे, यहाँ से एक जम्पर जोड़ देंगे। ये मैंने दिखा दे रहा हूँ। ये मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा कि आकाश का किसी ने खून कर दिया। देखिए, नहीं सर, ऐसा नहीं हो। इस कंपनी में तो सब शरीफ और ईमानदार